यह लड़का एक लड़की से बोलता है, तुम्हें बुरा ना लगे तो क्या तुम मेरे दोस्त बनोगी? यह बोलकर हाथ आगे बढ़ता है। लड़की लड़के की रिंग पर नजर डालती है, उसे याद आता है यह तो एक हैवान है जो इंसानों के खून को चुस कर उन्हें मार देता है। यह याद आने के बाद लड़की डरने लगती है, घबराकर अपने पैर को पीछे करने लगती है, एक ग्लास भी हाथ से छोड़ देती है। लड़का बोलता है, क्या हुआ, डर क्यों हो रही हो? लड़की सोचने लगती है, अब मैं क्या बोलूं, यहाँ से कैसे निकलूं? ये तो मुझको जिंदा खा जाएगा। लड़की एकदम सुन्न पड़ गई थी और धीरे धीरे पीछे हट रही थी। फिर लड़का टूटा हुआ ग्लास को उठाने लगता है और उसकी अंगुली कट जाता है। लड़की घबरा जाती है। लड़के का बेहता हुआ खून देखकर लड़की रूम के अंदर जाती है और मेडिकल किट लाती है और बोलती है, दो मैं तुम्हारे हाथ पर पट्टी लगा दूं। फिर कटे ही जगह पर डेटॉल लगाती है और पट्टी लगा देती है।